मूर्ति श्री नीलकंठ का ध्यान लगाते हैं, हम ध्यान लगाते हैं। शिव कांवड़ की सत्य कथा हम तुम्हें सुनाते हैं, हम तुम्हें सुनाते हैं। पहली कांवड़ चढ़ाई किसने तुम्हें बताते हैं, हम तुम्हें बताते हैं। शिव कांवड़ की सत्य कथा हम तुम्हें सुनाते हैं, हम तुम्हें सुनाते हैं। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। प्रिय भक्तजनों, आप सभी जानते हैं कि सावन का महीना भोलेनाथ को अत्यंत प्रिय है। सावन के महीने में लाखों भक्त कांवड़ में गंगा जल भरने के लिए हरिद्वार हर की पौड़ी जाते हैं और कांवड़ में गंगा जल भर के भोलेनाथ का जल अभिषेक करते हैं। यह परंपरा सतयुग से चली आ रही है, लेकिन विचारणीय बात यह है कि सबसे पहले कांवड़ किसने उठाई और गंगा जल शिवलिंग पर किसने चढ़ाया और पहला कांवड़िया कौन था। इन सारे प्रश्नों का उत्तर जानने के लिए कांवड़ की यह कथा ध्यान लगाकर श्रवण करें। जय भोलेनाथ जी की। परशुराम को प्रथम कांवड़िया कहते कुछ भाई, तुरा महादेव बागपत में कांवड़ जाके चढ़ाई। श्री राम को प्रथम कांवड़िया कहते कुछ भाई, बैजनाथ में जाकर भक्तों कांवड़ अपनी चढ़ाई। श्रवण कुमार को प्रथम कांवड़िया कहते कुछ भाई, इसने त्रेता युग में कांवड़ मात पिता की उठाई। रावण को भी प्रथम कांवड़िया कहते कुछ भाई, कुछ कहते हैं पार्वती ने कांवड़ प्रथम उठाई। जनमानस में जो प्रचलित हम वही बताते हैं, हम वही बताते हैं। शिव कांवड़ की सत्य कथा हम तुम्हें सुनाते हैं, हम तुम्हें सुनाते हैं। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। सतयुग में श्रीहीन हुए थे सभी देव भक्तों, शस्त्रों से भी क्षीण हुए थे सभी देव भक्तों। मिल असुरों ने इंद्रपुरी पर कब्जा कर लीना, मार पीट कर सब देवों को बाहर कर दीना। हारे सभी देवता आए विष्णु जी के द्वारे, बोले भगवन जीत दिलाओ हम असुरों से हारे। ऐसा यत्न बताओ जिससे हो जयकार तुम्हारी, असुर कभी भी जीत न पाए होवे जीत हमारी। फिर विष्णु जी उन सब को एक यत्न बताते हैं, उनको यत्न बताते हैं। शिव कांवड़ की सत्य कथा हम तुम्हें सुनाते हैं, हम तुम्हें सुनाते हैं। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। विष्णु बोले मेरे ये तन पर ध्यान सभी दीजिए, देव असुर मिल कर के सागर मंथन कर लीजिए।
उसमें से निकलेगा अमृत, उसको पी लेना। अजर अमर हो करके जग में खुशी से जी लेना। अमर हो जाओगे तुम दानव, कुछ न बिगाड़ सकेंगे। लाख चाहने पर भी तुमको ना वो मार सकेंगे। मंथन के लिए सहमत हो गए शुक्राचार्य गुरु। देव और दानव ने मिलकर मंथन किया शुरू। सबसे पहले विष निकला, यह शास्त्र बताते हैं, यह शास्त्र बताते हैं। शिव कांवड़ की सत्य कथा हम तुम्हें सुनाते हैं, हम तुम्हें सुनाते हैं। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। प्रिय भक्तों, समुद्र मंथन के लिए देवताओं ने असुरों के गुरु शुक्राचार्य को सहमत कर लिया और दोनों ने मिलकर समुद्र का मंथन किया। मदिराचल पर्वत ने राई और नागों के राजा वासुकी ने नेथी का रूप धारण किया और स्वयं विष्णु भगवान कच्छप रूपी अवतार लेके समुद्र में मदिराचल पर्वत के नीचे स्थित हो गए। वासुकी नाग के फन की तरफ देवतागण और पूंछ की तरफ दानवगण लगे और परस्पर खींचने लगे। तब कहीं जाकर समुद्र का मंथन शुरू हुआ। कहते हैं समुद्र में से सबसे पहले कालकूट नाम का विष निकला। अब इससे आगे की कथा शिव की मूर्ति मन में बसाकर ध्यान से सुनिए। जय जय भोलेनाथ, जय जय भोलेनाथ। सागर मंथन हुआ तो पहले कालकूट निकला। उस विष ने जल के जीवों पे शुरू किया हमला। अगले पल ही जल के अंदर फैली महामारी। पृथ्वी के जीवों में हो गई बेचैनी भारी। देवों ने विष्णु के संग में यत्न किया दूजा। विष पीने को उमापति शिव शंकर को पूजा। देवों की विनती सुन भोले शंकर मुस्काए। भक्तों के हित चलकर भोले सागर पे आए। कालकूट उस विष को भोले शिव पी जाते हैं, भोले शिव पी जाते हैं। शिव कांवड़ की सत्य कथा हम तुम्हें सुनाते हैं, हम तुम्हें सुनाते हैं। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। कालकूट विष शंकर जी ने ऐसे ग्रहण किया। उतर न पाया कंठ से नीचे, कंठ में रोक लिया। विष पीने से नीला नीला कंठ पड़ा शिव का। उसी समय पर नीलकंठ भी नाम पड़ा शिव का। विष पीने से उनके तन में जलन हुई भारी। अगले पल ही मूर्छित हो गए भोले भंडारी। भोले जी को देख मूर्छित पार्वती आई। बोली अपनी आंखें खोलो, मैं हूँ घबराई। बातें भोलेनाथ किसी से कर ना पाते हैं, किसी से कर ना पाते हैं। शिव कांवड़ की सत्य कथा हम तुम्हें सुनाते हैं, हम तुम्हें सुनाते हैं। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश।
मूर्छित शिव शंकर को देवता घबराए। दौड़े दौड़े विष्णु जी के पास में सब आए। बोले विष से हुए मूर्छित शिव शंकर भोले। बहुत कहा माँ पार्वती ने कुछ भी ना बोले। पार्वती ने विष्णु जी को अपनी व्यथा सुनाई। मैं आई हूँ शरण तुम्हारी, कर दो मेरी सहाई। भोलेनाथ जी पड़े मूर्छित, उनको होश दिलाओ। बार बार करती हूँ विनती, उनके प्राण बचाओ। पार्वती के दिल को विष्णु धीर बंधाते हैं, विष्णु धीर बंधाते हैं। शिव कांवड़ की सत्य कथा हम तुम्हें सुनाते हैं, हम तुम्हें सुनाते हैं। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। प्रिय भक्तों, माँ पार्वती को समझाते हुए विष्णु जी कहते हैं कि हे देवी, घबराने की कोई बात नहीं है। कालकूट विष की नकारात्मक शक्तियों ने भोलेनाथ को मूर्छित कर दिया है। कुछ समय पश्चात शिव की मूर्छा टूट जाएगी और वो पहले वाली अवस्था में ही आ जाएंगे। इसके लिए आप सबको एक कार्य शीघ्र से शीघ्र करना होगा, और वो यह है कि नदियों से शीतल जल लाकर भोलेनाथ को स्नान कराओ। कालकूट के ताप को कम करने का इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है। फिर इसके आगे क्या हुआ, एकाग्रचित होकर सुनिए। सुन के वचन श्री विष्णु के पार्वती दौड़ी। जंगल में से मोटी लकड़ी कांवड़ को तोड़ी। फिर रस्सी से दोनों सिरों पे कलशे लटकाए। जल भरने को नदी किनारे अपने कदम बढ़ाए। जल लाने को अन्य देवता संग में उनके धाए। नदी का शीतल जल भर करके अपने साथ मिलाए। नदी से शीतल जल लाकर जब भोले को नहलाया, मूर्छा टूटी शिव शंकर ने बम बम शब्द सुनाया। देख होश में शिव जी सब मन में हर्षाते हैं, सब मन में हर्षाते हैं। शिव कांवड़ की सत्य कथा हम तुम्हें सुनाते हैं, हम तुम्हें सुनाते हैं। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। कालकूट का ताप सहा था शिव ने सावन में। बम बम मुंह से शब्द कहा था शिव ने सावन में। बम बम का जयकारा आया तब से प्रचलन में। ध्यान लगा कर शिव महिमा का करता वर्णन में। शंकर ने विष को पिया था सावन महीने में। जल से शिव अभिषेक किया था सावन महीने में। वेदों का ये सार है सच्चा, झूठ नहीं है जरा। चली आ रही तब से भक्तों कांवड़ परंपरा। इसीलिए श्रावण में शिव की कांवड़ लाते हैं, शिव की कांवड़ लाते हैं। शिव कांवड़ की सत्य कथा हम तुम्हें सुनाते हैं, हम तुम्हें सुनाते हैं। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश।
सावन के महीने में जो भी कांवड़ लाते हैं, भोलेनाथ उन भक्तों पर बड़ा प्यार लुटाते हैं। भोलेनाथ को सबसे प्यारा सावन महीना है। सब महीनों में सावन महीना पावन महीना है। मनोकामना सबकी पूरी भोले करते हैं। कांवड़ियों की कदम कदम पर रक्षा करते हैं। जैसी कथा पढ़ी थी मैंने वैसी तुम्हें सुनाई। करना क्षमा हुई जो गलती सारे बहनों भाई। कहे अनाड़ी शिव जी भव से पार लगाते हैं, भव से पार लगाते हैं। शिव कांवड़ की सत्य कथा हम तुम्हें सुनाते हैं, हम तुम्हें सुनाते हैं। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। ये कथा है बड़ी विशेष, सुनने से कटे कलेश। नमः शिवाय शिव जटाधराय, नागेश्वराय शिव गंगाधराय, महाकालेश्वर त्र्यंबकेश्वर शिव ही परम पिता परमेश्वर। त्रिलोचनाय भस्मांगराय, उमापति शिव महादेवाय, रावणेश्वराय शिव रामेश्वराय, भीमशंकराय शिव महाबलाय। गिरिजापति तुम दीन दयाला, अपने भक्तों के रखवाला। चंदा ललाट पे चम चम चमके, कानन कुंडल दम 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 के। शिव हो तुम संकट के नाशक, मंगलकारी विघ्न विनाशक। तीनों लोक के तुम हो शासक, देव ऋषि मुनि तेरे उपासक। नीलकंठ तेरा नाम निराला, जगहित पी गए विष का प्याला। सारी सृष्टि के रखवाले, जय हो बाबा डमरू वाले। प्रभु तुम रूप चतुर्भुजधारी, कर त्रिशूल और नंदी सवारी। डम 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 डमरू बजाते, प्रभु आप नटराज कहाते। ब्रह्मा विष्णु तेरे गुण गाए, ऋषि मुनि तेरा ध्यान लगाए। तुम हो प्रभु कालों के काल, संग में रहे भूत बैराग। वस्त्र खाल बाघंबर सोहे, छवि को देख नाग मुनि मोहे। गले में है सर्पों की माला, आसन पे शोभे मृगछाला। जटा बीच गंगा लहराए, सात सुरों की ध्वनि सुनाए। कल कल करती बहती जाए, तीनों लोक के पाप मिटाए। पुत्र है कार्तिक और गणेश, तुमको पूजे शेष दिनेश। तुम ही अंत हो तुम ही शुरू हो, गुरुओं के गुरु महागुरु। सत्य ही शिव है शिव सुंदर, शिव में है संसार। आप ही शिव सबके गुरु, दूर करें अंधकार। दक्ष प्रजापति बैर बढ़ाए, ससुर होके भी समझ न पाए। कनखल में यज्ञ के है भारी, दूर हुआ जुट गए नर नारी। नहीं निमंत्रण शिव को पठाए। शिव ने सती को ये बात बताई। सती बोली सुनिए मेरे स्वामी, आप पति मेरे अंतर्यामी। पिताजी से शायद हुई भूल, बातों को मत दीजिए तूल। यज्ञ में आपके संग जाऊंगी, आप ही संग वापस आऊंगी। सती वचन सुन शिव ने बोला, राज हृदय का आपने खोला। चाहे जो कुछ भी हो जाए,
हवन कुंड में, त्राही मची देवों के झुंड में, तन फिर भी जलने नहीं पाया। अग्निदेव ने नहीं जलाया, विवश हो गए सती के आगे, अग्निदेव भी डर से भागे, योगाग्नि को प्रकट कराया। सती ने अपने तन को जलाया, ब्रह्मा विष्णु सभी घबराए, अब शिव को कोई रोक न पाए, करनी का फल भरना पड़ेगा। राजा दक्ष तुझे मरना पड़ेगा। नारद ने सभी बात बताया, सुन के शिव को गुस्सा आया, क्रोधित हुए कालों के काल। आंखें अंगारों से लाल, महाकाल शिव क्रोधित हुए, जलने लगा संसार, तांडव नृत्य करने लगे, मच गया हाहाकार। वीरभद्र काली को बुलाया और जटा से प्रकट कराया, दोनों का रूप अति विकराल। जिसे देख डर जाता काल। शिव जी ने आदेश सुनाया, दक्ष के यज्ञ का करो सफाया, दक्ष के सिर को काट गिराओ। वीरभद्र काले संग जाओ, वीरभद्र काली संग आए, दक्ष के सिर को काट गिराए, अग्नि कुंड में सिर को जलाया। काली बन के काल मंडराए, जो भी शिव का सुमिरन करते, उनके सभी कष्ट शिव हरते, जो शिव जी से द्रोह मचाते, शिव के क्रोध से भस्म हो जाते। ज्योतिर्लिंग की होती पूजा, शिव समान कोई ना दूजा, पल में खुश हो दे वरदान। दया सागर करुणा के निधान, शिव जी करुणा के अवतार, शिव ही करन करावन हार, शिव ही करे भव सागर पार। शिव नाम है स्वर्ग का द्वार, कलयुग में शिव नाम आधारा, सुमिर सुमिर नर उतरे पारा, दुनिया के सत्कर्म शिव है। सत्य सनातन धर्म शिव है। भक्तों पे करते उपकार, दुष्टों का करते संहार, शिव ही सृष्टि का श्रृंगार। सबके जीवन के आधार, तीसरा नेत्र जो शिव जी खोले, महाप्रलय हो अंबर डोले, तीनों लोक भस्म हो जाए। नेत्र में लाखों सूर्य समाए। शिव के त्रिशूल पे बसा है काशी, शिव शंभु भोले अविनाशी, सूर्य भी तुमसे पाए प्रकाश। अंधकार का करते नाश, अर्धनारीश्वर शिव ही है, पार्वती अर्धंग, गंगा माँ भी विराजती, जटा में शिव के संग। दक्ष ने चंदा को दिया शाप, क्षय रोग हो किया है पाप, भोगने लगे शाप का भोग। चंदा को हुआ क्षय करो, चंदा ने किए लाखों पाए, शाप से मुक्त न होने पाए, रोग दिनों दिन बढ़ता जाए। सूझ रहा ना कोई उपाय। चंदा के पास में नारद आए, चंदा को वो पाए बताए, चंदा करो शिव जी का जाप। भस्म हो जाएगा दक्ष का शाप। चंदा ने शिवलिंग को बनाया, विधिवत प्राण प्रतिष्ठा कराया, किया पंचाक्षरी मंत्र का जाप। दूर हो गया दक्ष का शाप। चंदा जो शिवलिंग बनाया, वही सोमेश्वर नाथ कहाया, जो भी कहे नमो सोमेश्वराय। उसके रोग दूर हो जाए। चंदा बोले दो वरदान, अपने पास दो मुझको स्थान, चंदा को शिव मस्तक
का नाम अति है सुखदाई। जिसको जपे राम रघुराई। हर हर महादेव का नारा विघ्न बाधा हर लेता सारा। महादेव का बोल जयकारा। राम ने रावण को संहारा। राम ने जब रावण को मारा, कोई नहीं था तारनहारा। ब्रह्म हत्या का लग गया पाप, मिट नहीं पाए शोक संताप। राम जी तब रामेश्वर आए, शिव का ज्योतिर्लिंग बनाए। नमः शिवाय का किया जाप, ब्रह्म हत्या का मिट गया पाप। शाप मुक्त शिव जी करे, हरे शोक संताप। नमः शिवाय के जाप से भस्म हो जाते पाप। ओम जय शिव ओंकारा, स्वामी जय शिव ओंकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओंकारा। जय शिव ओंकारा, स्वामी जय शिव ओंकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओंकारा। एकानन चतुरानन, पंचानन राजे। पंचानन राजे। हंसानन गरुड़ासन, हंसानन गरुड़ासन। वृषवाहन साजे। जय शिव ओंकारा। दो भुज चार चतुर्भुज, दश भुज अति सोहे। दस भुज अति शोभे। तीनों रूप निरखता,